अस्सलामुअलैकुम और गाइस क्या हाल चाल। उम्मीद करता हूँ कि यार सब ठीक ठाक होंगे और वेलकम बैक माय न्यू अदर व्लॉग। और यार गाइस 2 दिन से यार बहुत ही गर्मी पड़ रही थी, तो अल्लाह मियाँ ने आज मौसम ठंडा कर दिया। बड़ा हैवी मौसम हो गया, हल्की हल्की बारिश हो रही है और हमारे परिंदे भी देखो कितने खूबसूरत अपना खेल रहे हैं, एंजॉय कर रहे हैं। चेक करो यार, ये चेक करो, ये छोटे छोटे ले गए आए थे यार सारे, अब देखो यार बड़े हो गए सारे। ये चेक करो, ये भी सारे छोटे छोटे होते थे, सारे अपना खेल रहे हैं। तो बाकी गाइस यार इनका एक पिंजरा टूट गया हुआ था, तो वो हमने आज लेकर आया था न्यू। ये सामने चेक करो, तो उसका हम आज जुगाड़ करेंगे। ये यार ये रेड वाला कुक्कड़ है ना, ये बड़ा तंग करता है, तो इसको आज हमने सेल करना है। अभी कॉल किया भाई को, वो अभी देखने आएगा, ये अभी सेल हो जाएगा। तो इसको बेच के हमने नया एक अच्छा सा पिंजरा लेके आना है। ये सामने चेक करो, ये सारा पिंजरा टूट गया हुआ है, तो इसका लेके आएंगे। 2 पिंजरे वो रखे हुए हैं, बाकी ये छोटे छोटे थे यार, सारे बड़े हो गए हैं माशाल्लाह। तो वो सामने पिंजरा है, इसके लिए आज हम न्यू पिंजरा लेके आएंगे इनके लिए। तो यार अब बड़े हो गए हैं, तो उनमें भी तंग होते हैं, दरवाज़ा वगैरह सारा को टूट गया। ये भी हमने न्यू ही बनाया था और 2 वो सामने पड़े हुए हैं। तो अभी भाई आता है तो फिर उसको मुर्गा दिखाते हैं, देखते हैं क्या रेट लगता है। इसको बेच के फिर नया पिंजरा लेके आते हैं। अगर गाइस आप हमारे चैनल पे न्यू है तो जल्दी जल्दी चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल पे क्लिक करो और ज़्यादा से ज़्यादा इस ब्लॉग को शेयर करो। वेट करते हैं, जैसे ही भैया आता है फिर उसको मुर्गा दिखाते हैं, फिर इसका रेट लगवा के न्यू पिंजरा लेके आते हैं। तो इनका सारा आज बंदोबस्त करते हैं VIP। चेक करो यार, सारे माशाल्लाह खेल रहे हैं बड़े मज़े से। गाइस फाइनली यार ये तो सारे अपना एंजॉय कर रहे हैं। तो यार मैंने दोस्त से रब्ता किया, दोस्त कह रहा है यार मेरे पास एक पिंजरा पड़ा हुआ है। तो यार इसका मैंने मुर्गे का जो बताया था आपको, जो सेल करना है ये वाला मुर्गा, तो इसको ये दिखाया था। यार कह रहा है गर्मियों में इतने कस्टमर नहीं आते, तो रेट भी नहीं इतना ख़ास लगना, तो फ़ायदा नहीं है इसको सेल करने का। तो हमने सोचा यार इसको भी रखते हैं और न्यू पिंजरा भी ले आते हैं, इसको भी रखते हैं। बाकी ये चेक करो, 2 ये पड़े में, ये चेक करो 2 घर ये हैं और एक ये घर है। ये पूरा यार ये टूट गया हुआ है सारा कुछ ना। बाकी सारे अपने ना ठंडे ठंडे मौसम में एंजॉय कर रहे हैं। कुछ ये है, कोई ड्रमियों के पीछे गए हैं और कोई सारे ये देखो ये सारे इधर बड़े हुए हैं। तो गाइस फाइनली चलते हैं दोस्त के पास, तो जाके देखते हैं पिंजरा कितना है और क्या सिस्टम है और क्या नहीं। चलते हैं उसके पास, तो अगर रेट बना तो फिर ले आएंगे। तो चलते हैं दोस्त के पास। रेट क्या बनना है यार, दोस्त है, बाकी कर लेंगे। चलते हैं देखते हैं क्या हिसाब है, क्या आपको पिंजरा दिखाते हैं। तो चलते हैं दोस्त के पास। चलो जी फाइनली यार भाई दोस्त की दुकान पे आ गए। चलते हैं उसके पास, देखते हैं कौन सा उसका चूज़ों का घर है। हाँ जी अहमद भाई, क्या हाल चाल है? दुआएं आपकी, आप सुनाओ भाई। वैसे यस है, शुक्र है मालिक, आप सुनाओ। शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह। आपके लिए पिंजरा देख रहे हैं। अच्छा जी, ये घर है चूज़ों का। पिंजरा तो वैसे यार सही लग रहा है यार। यार ओके ये आपके चूजे बेहतरीन, यहाँ पे खुश रहेंगे, हवा लगेगी। ये देखें ना, ओपन है चारों साइडों से। हाँ ये तो है, सारी साइडों से ओपन ही है। हमने जब हमारा दिल किया ट्रे साफ कर दी, मतलब ये ट्रे भी निकल आती है बाहर। इसको साफ किया फिर अंदर कर दिया। सही हो गया। ये ट्रे भी अंदर आ लग जाती है यार। है भी सीन सही है यार। वैसे पिंजरा तो ओके है, सफाई करनी पड़ती है। बाकी यार पिंजरा हो गया। बाकी डन करो, भाई ने पिंजरा सही ढूंढा।
बाकी डन करो, ले लेते हैं ये पिंजरा। डन करो अहमद भाई, डन हो नहीं गया। है भाईजान, आपने हमें कहा था, आपने कहा था कोई ऐसा पिंजरा ढूंढना जो उनके लिए अच्छा हो, देख लो हाँ। आपको पसंद आया। यस है पिंजरा, ओके है यार, ओके करो, डन करो। तो जल्दी गाइस फाइनली इसको घर लेके जाते हैं, और फिर इसके अंदर गाय वगैरह चीज़ें करते हैं और दूसरे घर को साइड पे रखेंगे। और ये न्यू घर इनका आ गया फाइनली। लो जी गाइस फाइनली यार पिंजरा आ गया हमारा, ये चेक करो यार। बाकी ये सारे अपना एंजॉय कर रहे हैं, चेक करो। ये देखो ये टूटा हुआ था घर, इसकी जगह इसको ले गए हैं, इसको यहाँ से उठाते हैं, उसकी जगह ये न्यू जो पिंजरा हम ले गए हैं इसकी जगह ये वाला न्यू पिंजरा आ जाएगा। तो इसके अंदर आराम सुकून से यार अब इजीली रहेंगे। वो सारा टूटा हुआ था यार, ये चेक करो। अब इसको यहाँ पे फिक्स करते हैं उठा के। वो यार आज गर्मी का टेम्परेचर भी बढ़ा है यार, बहुत गर्मी है यार आज, धूप वगैरह नहीं है, बस है। फाइनली यार इनका घर हमने यहाँ पे सामने लगा दिया, ये चेक करो। और साथ ये पहले ही 2 घर थे, ये तो फिक्स हुए हैं ना, और ये अभी न्यू घर हमने ले गए थे इनका। माशाल्लाह यार इसका कर दिया वहाँ पे फिक्स। और पसीने चेक करो आपके भाई के यार, फुल भीग गया हूँ मैं पसीने से। बाकी ये दूसरा घर ये था, इसको हमने साइड पे रख लिया, इसका देखेंगे अब इसका क्या करना है। तो फाइनली यार कुछ मतलब अभी 2-3 मंथ के बाद शायद हम बकरियाँ या बकरे वगैरह भी ले आएँ, और वो भी वो लोग में ले के आया करेंगे फाइनली। तो इनका घर आपको कैसा लगा ये आपको बताना फिर कमेंट शमेंट में। तो बाकी चूज़े वगैरह तो हमारे देखे हुए हैं आपने, सारे यार 4 पाई के नीचे हैं, सारे छुपे हुए हैं। बाकी ये सारे खेल रहे हैं अपना, ये चेक करें। तो बाकी गाइस व्लॉग को भी यहाँ पे करते हैं एंड। तो बाकी सारा कुछ सिस्टम हो गया, तो बाकी घर लेके आना था, घर तो इनका आ गया न्यू, और ये अब लोहे का घर है, ये कहीं नहीं जाता अब। तो बाकी गाइस आज का व्लॉग आप सबको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना। मिलते हैं नेक्स्ट एक अच्छे व्लॉग के साथ। अभी अपने भाई को इजाज़त दो, अभी के लिए अल्लाह हाफिज़।